नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप मुझे सुन रहे हैं जिज्ञासा दीपक चैनल पे। आज का ये वीडियो बहुत ही शानदार वीडियो है। इसे शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चाहता हूँ। ये 3D साउंड इफेक्ट के द्वारा इस वीडियो को तैयार किया गया है। इसे सुनने के लिए हेडफोन बहुत जरूरी है। अगर आपके पास अभी हेडफोन नहीं है तो इसे बाद में वीडियो के देखें और इस वीडियो को जब भी देखें हेडफोन लगा कर ही देखें, तो ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आएगा। नहीं तो कोई मतलब ही नहीं होगा इस वीडियो का हेडफोन के बिना। और बहुत ही मजा आएगा इस वीडियो को सुनने में। बहुत ही एनर्जेटिक और मोटिवेटेड फील करेंगे। और हाँ, शेयर जरूर करना। डर। डर, मैं वही डर हूं जो सबको डराता हूं। मैं तुम्हें चैन से बैठने नहीं दूंगा, तुम्हें चैन से सोने नहीं दूंगा। मैं तुम्हारे ऊपर हर वक्त चारों तरफ मंडराता रहूंगा। मैं तुम्हें सोचने और काम करने में डराऊंगा। जब तुम पढ़ने बैठोगे मैं तुम्हें मजे का सपना दिखाऊंगा। तुम्हें पढ़ने से, तुम्हारे गोल से भटकाऊंगा। मैं तुम्हें एक्शन ही नहीं लेने दूंगा। बड़े बड़े सपने देखते रहो, उसके लिए काम करने ही नहीं दूंगा। तुम्हारी क्षमता और सारी योग्यता को नष्ट कर दूंगा। मैं तुम्हें डर की भावनाओं में कैद कर लूंगा, कैद। तुम्हारी सोचने की क्षमता और काम करने की शक्ति को अपनी ओर खींच लूंगा। मैं तुम्हें कामयाब नहीं, नाकामयाब बनाऊंगा। मैं तुम्हें सफलता के लिए तैयारी ही नहीं करने दूंगा। तो तुम सफल कैसे होगे? तुम्हें गलत रास्ता दिखाऊंगा, हमेशा गलत रास्ता। मैं तुम्हें बार बार नीचे गिराऊंगा। नीचे, सिर्फ नीचे जा और नीचे जा। डर, मैं वही डर हूं जो डर गया समझो मर गया। तुम्हें बेचैन कर दूंगा, बेचैन। तुम्हारी सारी खुशियों और रिश्तों को नष्ट कर दूंगा। झूठ, झूठ है तू कुछ नहीं, बस एक झूठ है। लोगों को सिर्फ झूठ मूठ का डर आता है। तुझे क्या लगता है लोग तुझसे डरते हैं? अरे इंसान का सबसे ज्यादा डर तो खुद से लगता है कि कहीं वो खुद से ना हार जाए। डर तो नासमझ है, झूठ है। आपकी नासमझी, आपकी अज्ञानता का डर का घर ही आपका डर है। इससे भागना नहीं, लड़ना है। हम निडर तब बनेंगे जब हम वो करेंगे जो हमें करने में डर लगता है। जैसे ही तुम मेरे करीब आओगे मैं तुम्हें आक्रमण करके नष्ट कर दूंगा। नष्ट। ए डर, तुम उसे क्यों नहीं डराते जो जीत चुके हैं? तुम उसे क्यों नहीं डराते जो इतिहास रच चुके हैं? उसे क्यों नहीं डराते जो अपना नाम दुनिया में कर चुके हैं? तुम उसे डरा ही नहीं सकते क्योंकि तुम एक झूठ हो। वो डरेंगे ही नहीं। क्यों डरेंगे? क्योंकि तुम सचमुच में हो ही नहीं। लोगों ने असफल होकर तुम्हें एक नाम दे दिया है, बस डर। जो रात दिन करके अपना प्रैक्टिस, मेहनत करते हैं तुझसे डरने के लिए। अपने स्किल, नॉलेज को इतना इकट्ठा कर लो, अपने फील्ड में इतना माहिर हो जाओ कि डर को भी डर लगने लगे। खुद को इतना परफेक्ट बना लो कि कोई आपको डरा ना सके, हरा ना सके, क्योंकि डर के आगे जीत है।